क्या आप जानते हैं कि बकरियों को पालना फितनों के ज़माने में बेहतरीन ज़रिए माश है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यूशिकु अन यकून खैर मालिल मुस्लिम गनमुन यतबउ बिहा शाफल जिबाल। क्या ऐसा करीब ज़माना आने वाला है कि मुसलमान के लिए सबसे बेहतरीन माल जो होगा वो बकरियां होंगी, जिनको लेकर वो पहाड़ों के दामन में चला जाएगा। तो अगर आपके पास ज़मीन है और आपके पास बकरियां पालने का इंतज़ाम है तो इस ज़रिए माश को ज़रूर इख्तियार करें। इससे क्या होता है, आदमी का बाजार में आना जाना कम रहता है, लोगों से मिलना जुलना कम रहता है और उससे वो फितनों से महफूज रहता है।